स्वागत है दोस्तों। रात से ही बारिश हो रही है और आप देख सकते हैं बहुत सब तरफ पानी पानी है। और मैंने कोई ख़ास अरेंजमेंट नहीं करके रखा है मेरे गार्डन के लिए, या यूँ कहें कि ये गार्डन जैसा ही नहीं है, सिर्फ प्लांट रखे हैं इधर उधर। और देख सकते हैं आपके कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं है मेरे ख्याल से, कोई ड्रेनेज चॉकअप का। और जो भी हो बारिश में हमें चेक करते रहना है। देखिए ये कितना वाइगोर हो चुका है, पेंजिन पे था। और यहाँ देखिए ये स्ट्रेक्युला यूरेनस का जो सेपलिंग लगे उसमें पानी भरा है, ये जूनिपर। तो ये सब काम करना है हमें मॉनसून में। ये प्लेट मुझे निकालनी पड़ेगी क्योंकि बारिश हो गई है, नहीं तो यहाँ पानी भरा रहेगा तो दिक्कत हो सकती है। तो जहाँ भी ड्रेनेज का प्रॉब्लम होगा वहाँ हमें देखना है। देख सकते हैं आप कहीं भी मेरे ख्याल से ड्रेनेज का प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ देखिए यहाँ एक ड्रेनेज का प्रॉब्लम हुआ है क्योंकि ये पॉट्स नीचे रखा है ज़मीन में, तो वो पानी निकाल देता हूँ अभी। तो फिर उसमें कुछ लेके मुझे ये पानी को निकालने का कुछ बनाना होगा। यहाँ देखिए यहाँ भी प्रॉब्लम हुआ है, क्योंकि ये ज़मीन पे रखा है। तो इस तरह से जहाँ भी प्रॉब्लम हुआ हो वहाँ सब पानी हमें निकालना है, या इस तरह से पोट को रख दें। यहाँ देखिए यहाँ भी ड्रेनेज का प्रॉब्लम हुआ है। तो इस तरह से आप लोग पोट को रख सकते हैं और कुछ घंटे बाद आके उसको फिर से सीधा कर लें। यहाँ भी प्रॉब्लम है क्योंकि ये सब ज़मीन पे रखे हैं दोस्तों, तो ये प्रॉब्लम हो सकती है। और ये नर्सरी से लाया बैग था, उसी में था, इसलिए मैंने उसमें ये अरेंजमेंट किया था। उसको भी निकालना पड़ेगा अब। यहाँ थोड़ा प्रॉब्लम है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं जहाँ भी प्रॉब्लम दिखाई दे। नहीं तो बड़े पॉट्स में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। देखिए तो ये सब बार बार चेक करना रहता है। और यहाँ हमने रिपोर्टिंग नहीं किया था इस साल, और उसमें मिट्टी भी थी इसलिए उसमें ये चॉकअप हुआ है। तो वो सब हमें निकालना है किसी सले के सहारे से। अगर अभी मैं लाया नहीं हूँ, सिर्फ चेक करने आया हूँ, तो जहाँ जहाँ प्रॉब्लम है उस सब को मैं अभी तो ऐसे ही निकालूँगा। इसमें भी हमने रिपोर्टिंग नहीं किया है, यानी इतना अच्छा वेल्डन सोइल नहीं है उसमें भी। और यहाँ देखिए यहाँ कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यहाँ ज़्यादातर ब्रिक बाइट्स है। और ये जो ग्राउंड में ट्रेन हो रहा है फाइकस, तो इस तरह से हमें केयर करनी होती है बारिश में, क्योंकि अभी भी बारिश चालू है, पूरी रात बारिश हुई है। ये भी नीचे ही कह सकते हैं क्योंकि इस स्पॉट में है, तो मैं इधर कर लेता हूँ जिससे यहाँ कोई प्रॉब्लम ना हो। तो पौधों पे नज़र रखनी ज़रूरी है। यहाँ देखिए तो जहाँ जहाँ प्रॉब्लम है उसको इस तरह से पोट कर दीजिए जिससे ज़्यादा पानी ना भर पाए। यहाँ भी इतना ज़्यादा ब्रिक बाइट नहीं है क्योंकि मैंने उसको ऐसे ही लगाया था, तो ये ज़रूरी है। अगर ज़्यादा वक्त ऐसा रहता है तो प्रॉब्लम कर सकता है। यहाँ देखिए उसको एक तरफ और से नीचे कर लेता हूँ मैं। तो चलिए दोस्तों, हमने देख लिया है लगभग सभी जगह पे। तो यहाँ कोई गार्डन जैसी मैंने अरेंजमेंट करके नहीं रखा है, अगर जैसा जगह मिला है वैसे ही रख दिया। चलिए यहाँ एक और प्रॉब्लम है क्योंकि ये भी ज़मीन पे है पॉट,
तो इस तरह से अगर है तो नीचे आप लोग कोई ईंटों पे रख सकते हैं मानसून तक। यहाँ देखिए, यहाँ भी थोड़ा प्रॉब्लम हुआ है। ये बाओबाब का सैपलिंग है। तो इस तरह से ध्यान रखिए दोस्तों। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बने रहिए हमारे साथ।